शांतनु ने गंगे को हर प्रकार परख लिया। योग्य जान युवराज घोषित किया। भीष्म का जय घोष हुआ। पिता पुत्र का जीवन मधुर शांति पूर्ण हुआ। तभी अचानक मौसम बदला। हवाओं ने रुख अपना बदला। राजा ने अनर्थ ढाया। सब प्रजा ने शोर मचाया। सत्यवती था नाम उसका। धीमान की युवा कन्या। बूढ़े पिता का थी सहारा। नाव की बड़ी कुशल खिवैया। गंगा तट पर पहुँचे महाराज। नौका विहार की जब हुई इच्छा। नाव पर सवार हो। मन की नाव कर बेपतवार। जताई फिर सत्यवती से पढ़ने इच्छा। सत्यवती का था बूढ़ा पिता। बात अनोखी वह बताता। मेरी पुत्री की जो संतान होगी, हस्तिनापुर पर वही राज करेगी। सुनो राजन, गंगे है मार्ग की बाधा। इसीलिए वापस जाओ। सत्यवती को अब बिसराओ। सत्यवती के गम में राजा निमग्न है। उसी दिन से चिंता मग्न है। छवि सत्यवती की आंखों में बसती है। उसको खोने के डर से हृदय द्रवित आंखें नम है। नित जाते करने नौका विहार। कभी इधर कभी उधर सत्यवती से नैया चलवाते बार बार। रह सकता नहीं बिन तुम्हारे। राज सुख स्वीकार करो। पुण्य कर लो मुझसे। मेरे महलों की शान बनो। ना राजकाज की चिंता, ना सभा सिंहासन का ध्यान। शांतनु ने ताक पर रखे महलों के मर्यादा मान। काम वासना से ग्रसित मानुष के सामने आज पिता हार गया। बेटे के सर से हाथ उठाकर स्त्री के कंधे पर जाकर ठहर गया। जनता में वायु वेग से चर्चा फैल गई। राजा और धीमान कन्या के प्रेम प्रसंग की कहानी छुप न सकी। कभी नाव सवारी, कभी झोंपड़ी में जा धमकते, महल में आकर चिंतित विचरते। पूछा गंगे ने, हे पिता चुप क्यों हो अशांत? अपना कष्ट बताओ मुझे। कृपया कर्तव्य पथ दिखाओ मुझे। हे पिता, यदि काम आपके आऊँगा, अपने भाग्य पर इतराऊँगा। गंगे ने सब यत्न किया। महाराज ने हर समस्या से इनकार किया। गंगे जिद पर अड़ा रहा। कर जोड़ खड़ा रहा। कर सकूं आपका दुख दूर, इस योग्य समझते नहीं। या हो मुझसे कोई दोष गया? शांतनु बोले, बस आराम किया। स्वास्थ्य थोड़ा ठीक नहीं। मन मेरा किंचित मलिन नहीं। लेस मात्र कोई चिंता नहीं। तो निवारण हेतु उपाय नहीं। विश्वास करो किसी सेवा की आवश्यकता नहीं। हे पिता, यदि काम आपके आऊँगा, निज भाग्य पर इतराऊँगा। गंगे ने अनुनय विनय किया। महाराज ने हर समस्या से इनकार किया। दो बस आज्ञा पिता मुझे। पर्वत को मैदान बना दूंगा। सागर को अभी सुखा दूंगा। बस एक इशारे पर तूफानों का रुख मोड़ूंगा। धरती को पाताल मिला दूंगा। निज प्राण निकाल शीश पग रख दूंगा। एक बार कह दो तो संपूर्ण सृष्टि मिटा दूंगा। यदि काम आपके आ न सका तो खुद को धिक्कारूंगा। सेवा का अवसर दो मुझे, मैं माँ को क्या मुख दिखलाऊंगा। हर चिंता से राजा इनकारा। विवश हो गंगे को जाना पड़ा। तब महामंत्री को आना पड़ा। हे राजन, क्यों है मस्तक पर चिंता की रेखा? इतना उदास आपको पहले नहीं देखा। महामंत्री आप हो अति समीप हमारे। सुनो मनोदशा सत्यवती की, सोच से चिंतित हूँ। मर सकता ना जीवित हूँ। बढ़ गए कुछ दोष हमारे। गंगे जिगर का टुकड़ा, किसे सुनाऊं हृदय का दुखड़ा। सत्यवती तुरंत मुझको दिलवाओ। विवाह का कोई जतन बताओ। सुनकर महामंत्री रह गए भौचक्के। उम्र है बेटे की और पिता प्रेम रचाएंगे। सोचते महामंत्री, कैसा समय विकट आया। शायद कलयुग का समय निकट आया। प्रजा से कैसे कह पाऊंगा। शर्म से खुद पानी हो जाऊंगा। जिस कुल में ऐसे नीच कर्म हुआ करते हैं, वह कुल नष्ट हो जाता है। जाते हैं वहाँ भाग्य रूठ। महलों में वीराना छा जाता है। पुण्य नष्ट हो जाते हैं। शांति कहीं खो जाती है। जहाँ धर्म अधर्म का बोध न हो, वे कुल शापित हो जाते हैं।
बेटे के जीवन से बढ़कर। जहाँ पिता वासना तोल दिया करते हैं, होते हैं वंशनाश। जहाँ ऐसे कुकर्म हुआ करते हैं, बेटे की खुशियाँ दांव पे रख काम लिप्त हो जाते हैं। पिता के गलत फैसले की पुत्र बह बह कर कीमत चुकाते हैं। सुना गंगे ने जब यह किस्सा, बन गया इस कहानी का हिस्सा। चल पड़ा वृद्ध के झोंपड़े पर, जोड़ लिए दोनों कर। कहता हूँ बाबा मान लो, पिता की इच्छा पूरी करो या मेरे प्राण लो। धीमान बोले, कहती हैं सत्यवती की रेखा, उसकी जो संतान होगी हस्तिनापुर पर वही राज करेगी। मैंने जांच परख कर देखा, तुम्हारे होते नहीं है संभव। जिद मत करो जो है असंभव। सुनो बाबा, देता हूँ वचन आपको, पहचान जाएगी दुनिया आज से मुझको। आजीवन ब्रह्मचारी रहूँगा, आपकी पुत्री की माँ समझ सेवा करूँगा। राजकाज ना कभी करूँगा, राजमुकुट ना शीश धरूँगा। लेता हूँ प्रण, आपकी पुत्री की जो संतान होगी हस्तिनापुर पर वही राज करेगी। हर हाल सत्यवती माता ही राज्य की अधिपति होगी। धरती में भूचाल आ गया, हुई घोर गर्जन, मानो नभ भी कांप गया। प्रलय का जैसे प्रसार हुआ था, भीषम ने ऐसा भीषण प्रण लिया था। रुक गई समीर, रुक गया बहता क्षीर, छुप गए पक्षी तरुणीड़, हो गए सब चेतनाहीन। नाम पड़ा भीषम गंगे का, ऐसी की भीषण प्रतिज्ञा। सुनकर शांतनु अति प्रसन्न, छिप गया भाव ग्लानि का। पुत्र के आजीवन कष्टों का आभास न था, पश्चाताप न था मनमानी का। हो प्रसन्न आशीष दिया, इच्छा मृत्यु का भीष्म को वरदान दिया। मुहूर्त देख शांतनु ने करी सगाई, कुछ दिवस के पश्चात नई दुल्हन घर आई। शांतनु के लिए खुशियां लाई, थोड़े समय पश्चात दो राजकुमारों की वह माँ कहलाई। राजवंश के दो राजकुमार, राजा करते उन्हें बहुत दुलार। खेलते खाते बढ़ते जाते, सबका मन बहलाते।